हेलो दोस्तों, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। कैसे हैं आप सब? स्वागत है हमारा इस चैनल में और आशा करता हूं कि आप सब स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे। तो देख सकते हैं मैं आया हूं फिर से आज पार्क में। अभी थोड़ी देर पहले बहुत ज़्यादा बारिश हुआ है, तो इस वजह से लोग यहाँ पर कोई भी नहीं है, बहुत ही ज़्यादा सुनसान है। तो देख सकते हैं आप यहाँ पर चारों तरफ घुमाकर कोई भी नहीं है और यहाँ पर बस चिड़िया की आवाज़ आ रही है। तो आप देख सकते हैं दोस्तों, मेरा पीछे है ठीक रेन शेल्टर। देखिए यहाँ पर बिल्कुल खंडर से बना हुआ है, जिसको लाल रिबन लगा दिया गया है। तो ये टूटने वाला है, तो देख सकते हैं इसमें नया बनेगा, इसलिए इसको ऐसे बांध के रखा हुआ है। तो ये बहुत ही डेंजर है इसके नीचे बैठने जाने के लिए। तो सारे लोग जो भी हैं पार्क में आते हैं वो सावधान हो जाए। ये देखो किस तरीके से इसको पूरा मरम्मत के लिए कुचल रखा है। तो आप सब भी सावधान रहिएगा। चलो चलते हैं आगे की तरफ। पीकॉक है, मोर मोर। यहाँ पर देख सकते हैं मोर जा रहे हैं, दो मोरनियाँ देखो। ये देखो मुझे देखकर भाग रहे हैं ये। इधर चिल्ला रहा हूँ। देखो गाइस यहाँ पर कितना बड़ा पेड़ है। लेकिन बहुत ज़्यादा मच्छर लग रहा है। देखो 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 मच्छर, देखो मच्छर मच्छर बहुत ज़्यादा काट रहा है। ये देखो खून ऐसे चूस रहे हैं। क्या बात है, दोनों को मार दिया मैंने। मरना ही था उसको, मेरा खून चूसने आया था। बिल्कुल सुनसान। देखो यहाँ पर नेवले जा रहा है। देखो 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 नेवले जा रहा है। नेवले कैसे देख रहा है। ये देखो यहाँ पे पीकॉक का बेबी जा रहा है। देख सकते हैं यहाँ पर भी बिल्कुल सन्नाटा छाया हुआ है। और एक पेड़ है, देख सकते हैं यहाँ पर। देखिए छोटा सा गिलहरी का बच्चा कुछ कर रहा है। देखो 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 कितना प्यारा लग रहा है। ये देखो भाग गया पेड़ में चला गया। देखिए वहाँ पर भी एक और है। और यहाँ पर बहुत बड़ा सा नीम का पेड़ है। तो आपको मैंने अभी दिखाया गिलहरी किस तरीके से अपना भोजन कर रहा था। देख सकते हैं यहाँ पर बिल्कुल सुनसान, डरावने से इतना मच्छर लग रहा है ना, क्या बताएं। क्योंकि बारिश हुआ है अभी, इसलिए बहुत ज़्यादा मच्छर काट रहे हैं। देख सकते हैं यहाँ पर पूरे हाथों में लाल लाल कर दिया है। और कोई भी मोर नहीं दिख रहा है, जबकि मैं मोर देखने के लिए आया हूँ यहाँ पर। एक भी कोई भी मोर नहीं दिख रहे हैं, पीकॉक नहीं है, कोई भी बस छोटे छोटे चिड़िया है यहाँ पर। तो देख सकते हैं गाइस, किसी ने यहाँ पर आम का पौधा लगाया है। देख सकते हैं छोटा सा, कितना प्यारा सा। जब फलेगा 15 साल बाद, तब पता नहीं किसके नसीब में होगा। हमारी तो उम्र ख़त्म हो जाएगी, 15 साल तक यहाँ रहेंगे या नहीं रहेंगे पता नहीं दोस्तों। मैं जिससे ढूंढने आया हूँ वो है मोर की बच्चियाँ। बिल्कुल सुनसान है, कोई भी नहीं है यहाँ पर। बिल्कुल सुनसान रास्ता है। देखिए यहाँ पर बारिश से पानी भर गया है।
और वहाँ पे लाल वाला मशरूम उगा हुआ है झाड़ियों में, लेकिन झाड़ियों में नहीं जा सकते, कोई जहरीला चीज़ हो सकता है। ये देखो गाइस कितने बड़े बड़े पेड़ हैं यहाँ पर, कोई सुन पा रहे हैं? ये देखो गाइस यहाँ पर मशरूम है, ये देखो वाइट वाइट, वो देखो वाइट वाइट मशरूम है, गोल गोल अंडे जैसे उगे हुए। ये देखो गाइस, ये देखो बिल्कुल अंडे की तरह है, वहाँ पर भी है। और लाल वाला भी मशरूम है, ये तो खाने वाला लग रहा है। लाल वाला मशरूम है। यहाँ पर थोड़ा थोड़ा पानी इकट्ठा हो गया बारिश होने की वजह से, देख सकते हैं। और इतना हुसड़ वाली मौसम हो गया, फिर से सांस लेने में भी दिक्कत हो रहा है, क्योंकि यहाँ पूरा कोहरे लगने जैसा हो गया है। तो ये देखो कोई ना कोई तो चल रहा है। ये यहाँ के सिक्योरिटी टीम लग रहे हैं जो, देखिए यहाँ पर मोर पंख गिरा हुआ है मोरनी का, ये देखिए रंग भी है इसमें। देखो देखो आगे मोर आ रहे इतने सारे, दो दो तीन तीन है। ये देखो दोस्तों यहाँ पर कितना अच्छा से इन्होंने कलम काट रखा है, देखो कितना जल्दी इनमें तने भी आ गए लग रहे हैं। कितना जल्दी क्या लगाते हैं ये लोग, इतना जल्दी तने निकल जाते हैं। कुछ तो लगाते होंगे ये लोग जो इतना जल्दी उसमें तने निकल चुका है। क्या लगाते हैं ये लोग, इतना जल्दी जड़ें निकल गए कुछ ही दिन में। ये देखो यहाँ पर कुछ है, देखो यहाँ से आए थे हम लोग, अभी वहाँ पे कोई जा रहे थे तो मैंने वीडियो बंद कर दिया था, क्योंकि किसी किसी को वीडियो में आना अच्छा नहीं लगता, इसलिए दोस्तों मैंने वहाँ पर बंद कर दिया था। देख सकते हैं घने जंगलों के बीचों बीच से चल रहा हूँ मैं। और ये देखो पीछे की तरफ देखो, अब थोड़ा थोड़ा फिर बारिश होने लग गया है, तो थोड़ा जल्दी जल्दी चलना होगा मुझे, नहीं तो मुझे बारिश में भीग जाऊँगा फिर। तो यहाँ पर कोई लोग है कि नहीं देखते, कोई भी नहीं, सिर्फ कौवा क्या क्या कर रहा है। और आगे मोर दिख रही है फिर से एक और, ये देखो लंबे लंबे पूंछ वाले मोर हैं यहाँ पर। आ जाओ ये देखो कितनी तेजी से दौड़ रहा है। कोई मिल गया, बारिश मिल गया, देखो जंगल में कोई अकेला बैठा है, अब कैसे जाएंगे, रास्ता तो बंद हो गया। ऊपर से जाएंगे, जुगाड़ कर लेंगे, जाने का रास्ता तो बना ही लेंगे। तो देख सकते हैं यहाँ पर भी है पूरी तरह से घनी जंगल, जो बिल्कुल जाली लगा के सुरक्षित कर रखा है इस जगह को। ये
मौसम का आलम है। ये देखो दोस्तों, ये है बिल्कुल वन वाले जंगल जहाँ हम जा नहीं सकते। चारों तरफ से जालियों से ढक रखा है। सुरक्षित जंगल बनाने के लिए देख सकते, फिर भी लोग चला जाते हैं। वहाँ पे कूड़ा फेंक रखा है। देखिए यहाँ से जाते होंगे लोग, कोई जाली टूटा हुआ है। और मैं आया था यहाँ से, देखो पानी है। तो यहाँ से जाएंगे तो फिर हम वापस उसी जगह पर पहुँच जाएंगे जहाँ से हम इधर से आए थे। ये गोल होकर फिर वहीं से चला जाता है। तो चलते हैं आगे की तरफ। कोई मोर है आगे, कोई मोर है, मोर है, कोई तो मोर है। हेलो बिल्ली। तो बिल्ला भाग देखो, उधर जाके देख रहा है। ये मौका देख रहा था कैसे भागूं मैं। चलो ओके, बाय बाय, तुम जाओ, मैं भी चला अपने रास्ते। बहुत ज़्यादा मच्छर है इधर गाइज। तो आपने देखा अभी यहाँ पर एक बहुत बड़ा बिल्ला, और ये है बहुत पुराने ज़माने का प्राचीन काल का कुआं, जिसको ना देखना ही बेहतर होगा। और यहाँ पर घूम रहे मोर साहब, घूम रहे मोर। ये देखो दो घूम रहे, दो घूम रहे, दो। मैंने तो खींचने नहीं दिया है फोटो, वो भाग गई है झाड़ियों में, भाग गया है झाड़ियों में। तो हम भी चल रहे हैं, देख सकते हैं। पूरे रोड पे तो देख सकते हैं दोस्तों, एक मौसम जो है पूरी तरह से बदल गया है। अब फिर से बारिश होने वाली लग रहा है। तो इन झाड़ियों के अंदर घूमते रहते मोरनी बच्चे, चिड़िए के अंदर से। आगे जा रहा है मोर है भाई, मोर। आगे कोई पेड़ टूट गया है गाइस, तो लोग उसको कटिंग करके हटा रहे हैं। रास्ते में गिरा हुआ है। वहाँ पर वीडियो नहीं बनाया इसलिए कि हो सकता है कौन लोग काट रहे, फिर फॉरेस्ट वाले दिक्कत करेंगे बाद में उनको, कोई बेचारे भाई कौन पता नहीं। इसलिए उधर से बनाना ठीक नहीं लगा तो नहीं बनाया। देख सकते हैं चिड़िया की धुन, यहाँ पर गाना गा रहे बहुत ही बढ़िया से। ओ मोर है, यहाँ पे भी मोरनी है, तभी ये लोग चिल्ला रहे। नेवला भी है। क्यों इतना कौओं की आवाज़ आ रही है भाई, क्या चक्कर है? कोई भी तो नहीं, इतना क्यों चिल्ला रहे हैं लोग? क्या हुआ? जोर की आवाज़ कर रहे हैं, पता नहीं क्यों कर रहे हैं, समझ नहीं आ रहा। चुप कर। क्या बंदर नहीं, कुछ नहीं, वैसे क्या करे जा रहा है। आगे भी मोर है।
वो देखो आगे भी मोर है, इधर भी मोर है। ये देखो गाइस जी, यहाँ पर भी मेरे आगे आगे मोर चल रहा है। सुंदर सुंदर है, रंग बिरंगा है। गया भाई, मोर भी गया, मोरनी भी गई। अब रोड पारा ख़त्म हो गया है, हमारा रोड आने वाला है। तो देख सकते हैं यहाँ पर भी है बड़े बड़े नीम के पेड़। ओके बाय बाय गाइस, ख़त्म हो गया हमारा घूमने का।